नमस्कार एवरीवन, आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ मेरी यूट्यूब चैनल एक्यूप्रेशर यूनिवर्स में। यदि आपको नाक बंद है या बहुत ज़्यादा आपको छींके आता है तो ये नोज ब्लॉकिंग एंड स्नीजिंग है, उसके लिए सिंगल पॉइंट है, उसको आपको सिर्फ प्रेस करना है, उस पॉइंट के ऊपर सिर्फ प्रेशर देना है तो आपका बंद नाक है वो खुल जाएगा। और आपको बहुत ज़्यादा छींके आती है तो उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। तो ये पॉइंट है वो लार्ज इंटेस्टाइन मेरिडियन है, उसका 20 नंबर का यानी 20 नंबर है उसका पॉइंट है। वो आपका यहाँ पर नोज है, वहाँ पर मैं दिखा रही हूँ मेरी दोनों फिंगर है, वहाँ पर ये पॉइंट आता है। तो ये पॉइंट है लार्ज इंटेस्टाइन का 20 नंबर का पॉइंट है। यहाँ पर आपको इस तरीके से प्रेशर देना है 10 सेकेंड तक। उसके बाद आपको छोड़ देना है। इस तरीके से आप पूरे दिन में 5 से 6 बार इस पॉइंट के ऊपर 10-10 सेकेंड तक प्रेशर दीजिए, फिर आप छोड़ दीजिए। ऐसे आप कर सकते हो। तो 10-10 सेकेंड है, उसका 6 सेट आप पूरे दिन में कर सकते हो। इस पॉइंट के ऊपर इस तरीके से प्रेशर दे सकते हो। और दूसरा तरीका वो भी है कि आप इस तरीके से राउंड देते हो, राउंड शेप में इस तरीके से क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज ऐसे भी आप प्रेशर दे सकते हो। तो आप इस पॉइंट है उसके ऊपर इस तरीके से प्रेशर दीजिए और आपको बंद नाक है वो आपका खुल जाएगा। और छींके आपको बहुत ज़्यादा आती है तो उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। तो आप पूरे दिन में इस बार 10-10 सेकंड है उसका 6 सेट आप पूरे दिन में करिए और आपका नाक है बंद है वो खुल जाएगा। तो आप करिए और इस मिरेक्युलस थेरेपी है उसका रिजल्ट पाए। थैंक यू।